जैसे पुरानी एक बात कही जाती है कि आप घर आए हमारे खुदा की रहमत कभी हम आपको कभी घर को देखते हैं सो so, गांधी साहब का आना बहुत बड़ा वेलकम है और सबसे बड़ी बात है कि पंजाब में नहीं सारे हिंदुस्तान में बहुत सारी ऐसी फोर्सेस जो कांग्रेस से दूर हो चुकी थी कॉन्स्टिट्यूशन बचाने के लिए डेमोक्रेसी को बचाने के लिए इकट्ठी हो रही गांधी जी का आना बहुत शुभ संकेत है हमारी जमात के लिए और सारे देश की डेमोक्रेटिक फोर्सेस के लिए इधर अकेले गांधी साहब ही नहीं इनके साथ मेरे छोटे भाई सर इशपाल सिंह जौड़ा माजिरा जी राइट पर बैठे हुए हैं ये बहुत अहम किसान लीडर हैं पंजाब के किसान मोर्चे में एक अहम भूमिका निभाई इन्होंने इनके साथ एडवोकेट हरमीत कौर जी हैं नरेंद्र संधू साहब हैं प्रोफेसर साहब सुमित पुल्लर साहब हैं अमर टोलेवाल साहब हैं और भी बहुत सारे साथी आज आए हैं और आते दिनों में पंजाब के बहुत बेहतरीन इंटेलेक्चुअल्स जो हैं, सोशल रिफॉर्मर्स जो हैं जिनकी बहुत एक अपनी छवि है पंजाब में वो आयस्ता आहिस्ता सीरीज में क्योंकि ये जो एक भारत जोड़ों का मैं ये थोड़ी सी बैकग्राउंड बताना चाहता हूं अचानक ये नहीं आए ये तो ऐसे आइडियोलॉग हैं जो इनको राजी करना ओवरनाइट नहीं होने वाले थे बहुत देर से हमारे से इनकी राय अलग हो चुकी थी मगर जब राहुल गांधी जी ने भारत जोड़ों का कन्याकुमारी से कश्मीर की शुरुआत की है बहुत सारे वो लोग जो समझते थे कि डेमोक्रेसी को बचाने की जरूरत है तब दो दिन लगातार कन्याकुमारी से जब उनकी यात्रा शुरू हुई फुट दो दिन गांधी साहब उस यात्रा में रहे बहुत लंबा अरसा बहुत लंबा अरसा इनकी चर्चा हमारे बहुत सारे साथियों से हो रही थी सारे पंजाब में यह बात थी कि अगर अच्छे लोग सोसाइटी के पढ़े लिखे लोग और ये पेशे से निरय डॉक्टरी नहीं है एक दफा मैं इनके वहां खुद घर गया हूं साढ़े तीन सौ से चार सौ मरीज का इलाज फ्री दवाइयां फ्री हर चीज फ्री करने वाले ऐसे जो लोग हैं जिनके मन में ये बात है कि ईमानदारी से इस देश को मजबूत रखना है तो हमारे साथ आए इनके साथ ही आए हैं मैं इनको वेलकम करता हूं बहुत बड़ी ताकत हमारी सारी इस मूवमेंट को मिलेगी कल भी आपने देखा जैसे सारा इंडिया ब्लॉक इकट्ठा हुआ है तो इनके आने से एक बहुत बड़ी ताकत हमें मिल रही है हम इनको वेलकम करते हैं